Long years ago, we made a trip with destiny, and now the time comes when we shall redeem our pledge. 8 November 2016 की रात्रि को 12 बजे से चीफ मिनिस्टर के लिए मेरा एक ही संदेश है कि वो राजधर्म का पालन करें। हार्डवेयर वालों की सोच क्या होती है, हार्ड वर्क वालों की सोच क्या? मेरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम, मैंने उस दिन ट्वीट भी किया था इसके बारे में, मेरे को सबसे बड़ा डर ये है कि someone in India from anyone associated with science, वो ऐसे एक shining light की तरह दिखाते हैं, बोलते हैं इनको भी कम पैसा मिलता है, but तू देखेगा ना, अगर space research has its own department essentially, right? It's an independent department, और इसका मतलब ये नहीं कि science पसंद है या फिर ये जो लोग tweet कर रहे हैं इनको scientific temperament बहुत अच्छा है, नहीं, क्योंकि moon, Mars, मतलब it's always larger than life, तो वो अच्छा होता है, मतलब cold war के time पे why did like this whole US versus Soviet space war happen? It was because it's dick measuring contest hi hai wo. At some initially it began that way and wo Modi ji ke liye perfect baithta hai. Matlab Modi ji ko agar tu ye bolega na, matlab agar Higgs boson ke bare mein to particle accelerator ka kaam, Modi ji ka dimag samajh nahi sakta hai. Aur koi bhi chand pe pahunch gaye, matlab ye unke universe mein fit hota hai na, largest statue, tallest sculpture. जो भी है तो यही सब तो इनको समझ में आता है, तो putting the dick in indic indic तो यही सब उनका, तो उनके वर्ल्ड व्यू में मतलब स्पेस रिस्क बैठता है, इट गिव्स देम द अपॉर्चुनिटी तो देख, मैं मतलब तू बिकॉज इट्स सच अ रैरिटी, मतलब इट्स स्टिल एन अचीवमेंट, राइट? तो वेरी फ्यू कंट्रीज मैनेज टू डू इट इन सच फ्यू अटेम्प्ट्स, और ये सब होता है, तो तेरे को ये नेचुरली इसका कवरेज मिलता है, एक बीबीसी में, एक न्यूयॉर्क टाइम्स में, ऐसा इट्स इज वन ऑफ द फ्यू थिंग्स वेयर we don't have to try hard to look ki news mein coverage hua hai, aur wo iske liye bhi perfect baithta hai, ye aadmi nahi invest karega molecular biology mein ya particles mein ya theory. Abhi wo naya PhD padha, kya chal raha hai Indian universities mein, kya hua post apply karne ke liye ek point system nikla hai, agar India mein apply karna hai jo, agar tu agar India se acha PhD bhi karega na, ye logic aisa hai ki matlab partly not everywhere, so if you do your PhD, kya hai pehle wo bata de, sabko pata nahi hai, when you apply for faculty positions as with everything in India, wo log ne scoring system nikal liya hai iske liye. Generally, when universities hire people, they look at your research profile, tumhara citations kaisa hai, tumhara quality of publication kaisa hai. To India mein to dimag nahi lagana hai na, committee ko baith ke bas ek number hai, mark hai, matlab waise hi humko aadat hai. So they have come up with this point system where you get these many points if you have done your PhD from some place. Waise. To usme logic ye hai ki you might have done it from, say, TIFR has a very good physics department or a very good fundamental. So TIFR se PhD ke aur tera acha publication record hai, you will be on par with, you can compete with any big lab in the rest of the world. Matlab tu in terms of pedigree. But is point system ke hisab se na, foreign ka PhD hona zaruri. So you might have gone to some godforsaken in Texas, jisme koi culture nahi hai, sirf paisa deke tune kiya hai, aur tere ko mil jayega. Texas hi kyun bol raha hai tu? Kuch aur nahi bol sakta. टेक्सास में बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं, अच्छे बुरे दोनों हैं, लेकिन अंदर मराठी यूनिवर्सिटी की बात नहीं हो रही है, डोंट वरी, स्पेसिफिकली अच्छे यूनिवर्सिटीज की बात नहीं हो रही है, मैं बोल रहा हूं कि अच्छे यूनिवर्सिटीज भी हैं, मतलब अ लॉट ऑफ स्टेट्स हैव दिस, राइट? लाइक देयर विल बी लाइक फोर और फाइव गुड, विल बी लाइक रियली शेडी वंस, तू वहां से भी करेगा नहीं, बट तू ये है ना कि ये भी सोच रहा है ना कि मतलब दिस इज अगेन, दिस इज गोइंग टू एक्सक्लूड प्रीटी मच 90% ऑफ इंडिया, ऑफ कोर्स, और इसके आगे ये है कि अगर नहीं किया है, सात आठ साल पोस्ट डॉक किया होगा बाहर यूनिवर्सिटी में, तो यही ना, ये मिस्टर सिन्हा टाइप के राज ने क्या बोला कि नहीं, वो मिस्टर सिन्हा का था या किसका बोल रहा था बेसिकली, बट वो उनके लिए वो इम्पोर्टेंट है कि व्हाट्सएप पे ये वीडियो पहुंच जाए कि ये बच्चा है वो रॉकेट उड़ता हुआ देख, एग्जैक्टली, और ये इम्पोर्टेंट, ये कोई नहीं बोलेगा कि ये जो मतलब ये जो आदित्य बता रहा है कि नंबरिंग सिस्टम सारे बच्चे एक्सक्लूडेड ही है, और दूसरा लॉजिक से अगर लगाएगा ना, प्रॉब्लम नो अदर रिसर्च, लाइक स्पेस रिसर्च की तरह बाकी व्हाट्सएपेबल नहीं है ना, इवन क्रोबायोलॉजी को, दैट इज द, तो वो सीना चौड़ा होने का जो कंसेप्ट है ना, वो नहीं दिखेगा तेरे को और फंडामेंटल रिसर्च में, पार्टिकल फिजिसिस्ट क्या बोल देगा, इक्वेशन लिख के तू व्हाट्सएप में भेज सकता है, नहीं कर सकता है, तो दिस एंटायर थिंग, दिस फैक्ट दैट इनको प्राइड इसके भी है कि ये लार्जर देन लाइफ है, वो बात है कि अभी डीबीटी डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी साइंस एंड टेक्नोलॉजी के जो फंड्स है, मतलब CSIR एंड ऑल, there is also an article from last that do do teen saal se projects ke gaz nahi hue hain logon ke, it is and it is scientific machinery mangayega, instruments mangayega apne experiments ke liye, us pe 28% ka GST lag raha hai apne country mein, can you imagine, like if you can be in a central university and if you're ordering
इक्विपमेंट यू विल बी चार्ज जीएसटी फॉर बाइंग इक्विपमेंट फॉर अ यूनिवर्सिटी रिसर्च. तो ये सब ईज बड़ा बड़ा बात होता है ना इनका. ये चल रहा है और कितनी बार तो 28% हाईएस्ट लैब हम लोग एंड 28 से 18 मतलब दोनों में से इट्स स्टिल अ फेयर अमाउंट बिकॉज़ दो होते हैं ना, से अगर दो होते हैं ना, स्टेट और सेंट्रल का दोनों होता है ना. बट इवन इफ इट इज लाइक शुडंट यू बी एग्जेम्प्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट्स फ्रॉम ऑल ऑफ दिस गिवन दैट. एनेक्डोटली मैं अपना हम लोगों का खुद का बता सकता हूँ कि 2016 या 17 हाई परफॉर्मिंग क्लस्टर तो उसका एक कंपोनेंट कोई एयरपोर्ट में फंसा हुआ था, महीने महीने तक फंसा रहता है. मतलब दीज आर द काइंड ऑफ थिंग्स दैट हैपन. बट हाँ एक वीडियो बन गया. मतलब एक तो ये भी ना मतलब दे ऑल्सो प्ले टू द गैलरीज की मंदिर में जाके आरती उतार दिया. मतलब ये सारा चीज ज्यादा जरूरी है इवन इफ यू आर डूइंग इट फॉर योर ओन बिलीफ सिस्टम ना जाके उसका वीडियो बना के ये डालने का क्या जरूरत है कि चंद्रयान दो लोग मंदिर गए थे. मतलब इज दैट द एंटायर पॉइंट ऑफ इट इज टू ड्राइविंग साइंटिफिक टेम्परमेंट इन द पॉपुलेशन. मतलब लोग तो अभी सब भूल गए हैं. मतलब इसके पहले जो चंद्रयान टू नेगेटिवली पनौती नहीं लगा रहा हूँ मैं सिर्फ ऑलरेडी मैंने ट्वीट कर दिया तो किसी ने मुझे आके बोला है कि तुम कभी कोई रिसर्च इंस्टीट्यूट ऐसे ऐसा बोल दिया है. जैसे याद है मुझे एक बार बोला था किसी ने टिपिकल इंडियंस have never visited abroad. मतलब लोग बोल के निकल जाते हैं तो मुझे कोई जलन वलन है नहीं. मैं लॉजिकली बोल रहा हूँ कि पिछला जो मिशन था चंद्रयान 2 दैट वाज आल्सो अ लॉन्च सक्सेसफुल लॉन्च राइट. तो इन टर्म्स ऑफ दैट वो फेल कहाँ हुआ, वो लैंडिंग पे फेल हुआ ना. तो एनी सेन ह्यूमन बीइंग फॉरगेट अ साइंटिस्ट या साइंस से एसोसिएटेड वो कॉशन के साथ तो खेलेगा ही ना यार. लॉन्च तो हमेशा सक्सेस होता है, पिछली बार तो रोवर लैंड होते वक्त फेल हो गया. यहाँ पे तो अभी से सेलिब्रेशन शुरू, 56 इंच का सीना. मतलब पिछली बार कौन ओवरबोर्ड इवन ज्यादा. पहला लॉन्च फेलियर तेरे को याद है? मतलब तभी ये पॉडकास्ट नया रोना रोना रोने का वीडियो याद है भाई? उस समय तो वो वाले लॉन्च के समय मतलब इट वाज सो इवन मोर क्रिंजी फॉर मी बिकॉज़ मेरे ऑफिस में लिटरली एक बड़े पे लाइव स्ट्रीम वीम सब चल रहा था और मैं बहुत से लोग बैठे थे. मतलब अरे वो साइंटिफिक है डेफिनेटली, मतलब प्रोडक्ट्स यूज होंगे वगैरह वगैरह तो वो भी था और प्लस सो मेनी इंडियंस इन द कंपनी जस्ट सॉर्ट ऑफ ठीक है यार. मतलब दिस इज फार बेटर देन अ बिग स्क्रीन और मतलब स्क्रीनिंग ऑफ राम मंदिर इनॉग्रेशन व्हिच इज वेयर वी आर हेडिंग टुवर्ड्स. तो उससे तो बेटर ही है. बट मैं बोल रहा हूँ पिछली बार देखा है तो a mission is complete when a scientific mission has multiple points of failure, so anyone would have, like exercise caution. मतलब cautionary इन लोगों का note है भी नहीं क्योंकि पिछली बार होने के बावजूद दो तीन कितना उसको 4 साल हो गया है. मतलब hardly उतना ही हुआ होगा. It was slightly before COVID, I think. तो इतने में भूल गए क्या? मतलब कि basically this the re-attempted version of that mission. Self congratulation शुरू हो गया. मतलब अगर पहुंचे तो ना भाई, मतलब मार्स वाला मिशन सक्सेसफुल हुआ. एक्चुअली ये नया आईएएस आईपीएस ऑफिसर्स ट्विटर सेलिब्रिटी, ये क्या संबंध है इस चीज का? क्या हो रहा है ये? मतलब एक ने एक वीडियो ट्वीट किया है जिसमें ऐसे स्कूल के बच्चे देख रहे हैं ये लॉन्च और तालियां बजा रहे हैं. इन अ कंट्री वेयर सैटेलाइट लॉन्च इज बिग ओकेजन. सेकंड के लिए भूल भी जाए तो यही लोग बोलते हैं कांग्रेस के जमाने में कुछ नहीं हुआ है. हुआ तो कांग्रेस के जमाने में ना, उस लॉजिक से नेहरू ने भले ना ही किया हो. अगर तुम एक सेकंड के लिए वो भाई तुम एक तो वही है ना, अपन सेना की उसमें वो देख रहे ढूंढ रहे हर चीज मानना है. मतलब एक तरफ से ये बोलना है कि कुछ नहीं हुआ, दूसरे तरफ ये बोलना है कि इसरो महान है. मतलब ये भी बोलना है कि साइकिल पे लेके जाते थे. मतलब क्योंकि नेहरू सिगरेट पीता था महंगा वाला तो वो लोग साइकिल पे लेके जाते थे विच इज अ वेरी. मैं वो बुलक कार्ट वाला तो हम लोगों ने पहले भी एड्स किया है ना कि दे हैड अदर साइंटिफिक रीजंस फॉर डूइंग दैट. माय गॉड, मैंने ये देखा ना मेरा दिमाग हिल गया दो पहले कि नेहरू के लिए सिगरेट फॉरेन से आता था और ये साइंटिस्ट. They had other things ना, the locate was slightly remote and बहुत सारे जो workable solution basically. जुगाड़ नहीं, that is the actual जुगाड़. and generally तुम ये तुम कोई भी lab में भी काम करते हो तो बहुत बार तुम ऐसा होता है and get things done, not waiting for stuff to मतलब get delivered stuff like that, right? तो वो सब देखना नहीं. and now the time comes when we shall redeem our pledge. 8 नवंबर 2016 की रात्रि को 12 बजे से चीफ मिनिस्टर के लिए मेरा एक ही संदेश है कि वो राजधर्म का पालन करें. हार्ड वर्क वालों की सोच क्या होती है? हार्ड वर्क वालों की सोच क्या होती है? अरे ये ना पंजाब की खुशबू.